उंगली काटके कोई शहीद नहीं बनता शहीद के लिए गर्दन काटनी पडती हे आमदार कैलास गोरंटॅल यांची शिवसेना उपनेते अर्जुन खोतकर यांच्यावर टीका अर्जुन खोतकरांपेक्षा नगरसेवक भारी त्यांनी शंभर शंभर कोटींची विकास कामे केली गोरंटॅल मला मतदान म्हणजे पुरोगामी महाराष्ट्राला मतदान दुसऱ्याला मतदान म्हणजे बिहारला मतदान खोतकराचं नाव न घेता गोरंटाल यांची खोतकरांवर टीका नालाय कोण आहे जनतेला माहीत आहे गोरंटाल उंगली काटके कोई शहीद नाही बनता शहीद के लिए गर्दन काटणी पडती अशी शेरेबाजी करत जालनाचे काँग्रेसचे आमदार कैलास गोरंटाल यांनी शिवसेनेचे उपनेते आणि त्यांचे पारंपरिक प्रतिस्पर्धी अर्जुन खोतकर यांच्यावर जोरदार टीका केली आहे अर्जुन खोतकरांनी पाच ते सहा कोटींची विकास कामे आणून विकास करत असल्याचं भासवलंय त्यांच्यापेक्षा शंभर शंभर कोटीची कामे शहरातील नगरसेवकांनी केली असं सांगत खोतकरांपेक्षा शहरातील नगरसेवक भारी असल्याचं सांगितलंय आज जालना जिल्हा काँग्रेस कमिटीची बैठक पार पडली या बैठकीत गोरंटाल यांनी खोतकर यांना लक्ष केलं मला मतदान म्हणजे पुरोगामी महाराष्ट्राला मतदान दुसऱ्याला मतदान म्हणजे बिहारला मतदान असं सांगत खोतकरांचं नाव न घेता गोरंटाल यांची खोतकरावर कडाडून टीका केली अब कल्याणराव तुमची बारी मे इतना जरूर की जो जिल्हा काँग्रेस कमिटी ठहरायला हमारे जालना और परतूर मित्रदार संघ भी कांग्रेस के कोठे के और महमूद साहब ने कहा कि और एक खराब मिल सकता है तो कोशिश करिए निश्चित ही खिलाफ कांग्रेस कमेटी जो भी ठहराएगी मैं आपके साथ हूं और निश्चित जो भी उम्मीदवार दिया जाएगा चाहे वो परतूर से हो चाहे जालना से हो हम सब लोग उसके तन मन धन के साथ उसका काम करेंगे ऐसा मेरी तरफ से मैं आश्वास मुझे मिले या नहीं मिले मैं इसकी कोई चिंता नहीं करता हूं लेकिन कांग्रेस का उम्मीदवार विधानसभा में जाना चाहिए इसलिए मैं आपके सामने ये बातें रखू अभी हमारे मित्र ने तकरीबन सात की आठ कोटी लाया जिस छह कोटी का बजट है लेकिन बीस कोटी का जीआर निकाल के ले गया है और हर गली में पांच लाख सात लाख पांच लाख सात लाख से उद्घाटन कर रहे हैं और ऐसा बता रहा है कि जालना शहर के अंदर मैंने बहुत काम किया मेरा दावा है मेरे यहाँ एक नगर से बैठे यहां से लेके वहां तक एक एक नगर से बैठे हर एक नगर से ने अपने अपने वार्ड के अंदर सौ सौ करोड़ रुपए के काम चाहे वो आमदार खंड हो चाहे वो नगरोन में हो चाहे दलित उत्तर में हो चाहे दलित बस्ती में हो और सबसे बड़ा काम रहता है न पब फणी के अंदर काम करना इधर वाजिद भाई है चवन भाई है रमेश है महावीर भैया है जीवन है ये ये एक एक सौ सौ करोड़ के ऊपर काम के बोले अब कुछ लोगों ने लगाया पांच छह करोड़ और बता रहे कि मैं विकास कर रहा हूं उंगली कटा के कोई शहीद नहीं बनता शहीद बनने के लिए गर्दन कटानी पड़ती है सोलर प्लांट हम कुछ एक मेगावाट पचास करोड़ क्या नहीं दो मेगावट तो सौ करोड़ और आशीष राज्य शासन ने सकारात्मक उत्तर मुख्यमंत्री ने मेरे प्रश्न पे दिया कि गोरेन्टियाल ने जो सांग दो मेगावट सा हमसे कोई सकारात्मक उत्तर ही अब ये तीन महीने इलेक्शन के पहले सौ करोड़ रूपये सोलर प्लांट के लिए मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ पत्रकारों ने तो मेरे नाम से लिखना मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ मैं हवा में सटा पांच लाख के नारियल नहीं पड़ता हूँ करोड़ों के काम करता हूँ ये बातें हुई है ये सब ये सारी चीजें मेरे मतदान संघ के अंदर किया है ग्रामीण मतदान संघ के अंदर किया है शहर मतदान संघ के अंदर किया है और इसके आगे जब कल्याणकारी की भी जरूरत है अभी तो नड्डा साहब राज, है राज्य के मंत्री है वो वैद्य मंत्री से अब आपकी भी जरूरत गिरेगी दो महीने की साइड उन्होंने दिया है और आपके साथ मुझे उनको यही बोलना है कि भाई पहले साल के प्रोफेसर हमको दे जल्द से जल्द हो यानी विधानसभा के पहले अगर आया एक बहुत बड़ा मैसेज जाना शेयर को लेने ये जिम्मेदारी अभी तुम्हारी है अभी मेरे बात की जिम्मेदारी आपकी है निश्चित ही जालना शहर जालना ग्रामीण जालना मतदार संघ के लिए हम लोगों ने जो छोटा मोटा काम किया है उसके लिए मैं करता हूँ बहुत कर सकते समाज कल्याण खाते की तरफ करोड़ रूपये कल्याण राव अपने समाज कल्याण राजा करोड़ों रूपये हमारा मोती बाग के पीछे जो एरिया है वहां हम लोग डेवलप कर सकते हैं लोगों की मांग है गौतम बुद्ध का पुतला बिठाना चाहिए वो पुतला और मेडिटेशन सेंटर और बहुत सारा चीज नगर परिषद के तरफ से ये प्रपोजल तैयार हो रहा है लेकिन कोई भी उठता भूत और वो तो मैं कर रहा हूँ अब उनको ये मालूम नहीं उसके लिए क्या क्या करना पड़ता है बीपीआर बनाना पड़ता है प्रिंट बनाना पड़ता है सब ग्रू प्रिंट बनाना पड़ता है उसके बाद में भाषण करने से कोई काम नहीं होता प्रैक्टिकल में काम करना पड़ता है और जानने की जनता को तो ये सब मालूम है कि काम कौन करता है और कौन करता नहीं लायक कौन है और नालायक कौन है कैलाश गोवेंट्याल या मेरी जगह कोई भी कांग्रेस का उम्मीदवार अगर उसका आप मतदान करते तो पूर्व महाराष्ट्र को मतदान किए जैसा होगा और किसी दूसरे को दिए तो समझते बिहार को मतदान दिएगा ऐसा होने वाला है तो और भविष्य में आप सभी कांग्रेस को मतदान करेंगे इतना कहता हूं आती नहीं क्योंकि किसी भी किसी में अरे बड़ा फर्क होता है आदमी आदमी में